होना भाई। Okay, what's your name? Ashish. Okay, दोनों बहुत first time है ना? Yeah. Okay, look at the camera. Say hi. Hi. Enjoy the ride, okay? Yeah. इसमें चिल्लाना है, पूरा वॉइस रिकॉर्डिंग कैप्चर होगा, ठीक है? चलिए, get down, both of you get down. आगे लगाओ, आगे. चलिए, come back. Hello, come back. वापिस आओ, वापिस आ जाओ. लो, कैसा लग रहा है? मजा आ रहा है? थोड़ा चिल्लाइए जोर से. शाउट करो, शाउट. Nice. हाँ, ऐसा. थोड़ा आप बाहर बैठिए. कहाँ से आप लोग? वेयर आर यू फ्रॉम? नाशिक, महाराष्ट्र. महाराष्ट्र. हाँ, वहाँ पे कुंभ मेला होता है ना, त्र्यंबकेश्वर है. अच्छा. यहाँ पे तो कोई तैर भी नहीं पाता होगा ना, इसमें पानी ठंडा है इसलिए. हम तो नहा लेता है. चलिए, डाउन हो जाइए. गेट डाउन. कम बैक. वापिस आइए. हेलो, कम बैक. वापिस आओ, वापिस. थोड़ा साइड में बैठिए, रिलैक्स हो जाइए. अभी रोप छोड़ दो, नॉर्मल बैठिए अभी. आप जब बैग खोल के इधर ना, अरे इसको छोड़ो, रस्सी मत पकड़ो, छोड़ दो. कैसा लग रहा है? मजा आ रहा है? Yes, it's very amazing. अभी आपने दोनों चलो, देखो कैमरे में आए करो, वीडियो बन रहा ना. चलो.
चलिए भैया, गेट डाउन। Come back. Come back. भाई अभी अपने हेलमेट निकाल दो। चलो भैया, वीडियो बन रहा है ना। भाई रेडी है ना? रेडी है ना? अभी आए। हेलो, वो आउटसाइड जंप, वो पकड़ी जंप कर रहे हैं। नहीं जाना है, जाना नहीं जाना है। चलो हेलो हाय करो, हेलो हाय। हाय करो हाय। नीचे बैठ के ही इधर बैठो, ऐसे करो। आप भी देखो वीडियो बन रहा है।
चलिए भैया कैमरे बाय बाय करो, हैप्पी एंडिंग। कैसा लगा आपको? अमेजिंग एक्सपीरियंस, लाइफ टाइम एक्सपीरियंस। ओके बाय बाय।